الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم إني صبرت دعوة أبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام أو كما قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. محترم دوست بزرگوں اور محترمہ مائیں اور بہنیں, پچھلے جمعہ میں اس آیت کریمہ کی ماتحتی میں ربیع الاول مہینے کی مناسبت سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت کے عنوان کو اختیار کرتے ہوئے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت سے پہلے کے چند عجائبات کو بیان کیا. چند عجائبات نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے وقت کے اور چند عجائبات ولادت کے بعد کے اس وقت عرض کرنا ہے. اللہ تبارک و تعالی شانہ ہم تمام کو ہمارے نبی محمد مصطفیٰ و احمد مجتبیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا سچا پکا امتی اور سچا پکا عاشق بناتے ہوئے آپ علیہ السلام کے تمام دورانی طریقوں کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما. پچھلے جمعہ میں ایک بات یہ آئی تھی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت با سعادت ربیع الاول میں مہینے میں ہوئی, یہ پکی بات. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات اسی مہینے میں ہوئی, یہ بھی پکی بات. آپ کی ولادت با سعادت پیر کے دن ہوئی اور آپ کی وفات پیر کے دن ہوئی, یہ بھی اتفاق کی بات. برابر السلام کی ولادت با سعادت کی تاریخ کے سلسلے میں اختلاف. بعضوں کا کہنا ہے کہ 8 ربیع الاول, بعضوں کا کہنا ہے 9 ربیع الاول اور بعضوں کا کہنا ہے 12 ربیع الاول. جبکہ وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی اس میں اتفاق ہے, کسی کا اختلاف نہیں ہے. بہرحال نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کے عین موقع پر چند عجائبات کا جو ظہور ہوا من جملہ ان میں سے ماں آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ولادت کے موقع پر میرے پاس میرے کمرے میں دو عورتیں تھیں, حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ اور حضرت عثمان بن بلاس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ. پر آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں اچانک میرے کمرے میں نے چند دراز قد عورتوں کو داخل ہوتے ہوئے دیکھا. دراز قد عورتوں سے مراد لمبی طرح کی عورتیں. داخل ہونے والی عورتوں سے جب پوچھا گیا کہ تم کون ہو تو ان میں سے ایک نے اپنا نام آسیہ بتایا اور دوسری نے اپنا نام مریم بتایا اور باقی کی جنت کی حوریں تھی. اللہ تبارک و تعالیٰ شاندہ نے اپنے محبوب کی ولادت با سعادت کے واسطے اور آمینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت کے واسطے نرسنگ اسٹاف کا جو انتظام کیا کتنا باقیزہ عملہ,
आसिया नबी की परवरिश करने वाली और मरियम एक नबी की वालिदा। बहरहाल मामिना रज़ियल्लाहु ताला फरमाती हैं कि एन विलादत के मौके पर मेरे कमरे में जो चिराग था उसका तेल खत्म हो गया, जिसकी बिना पर चिराग बुझ गया। हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला के वालिदा चिराग को रोशन करने की फिक्र में थी कि विलादत का मरहला शुरू हुआ। मामिना रज़ियल्लाहु ताला फरमाती है कि मेरे बदन से महबूबे कुल मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जन्म लिया। आपकी विलादत बासादत के होते ही आपके नूरानी चेहरे से कमरा नूरानियत वाला हो गया, मनव्वर रोशन हो गया कि फिर चिराग की जरूरत ही नहीं पड़ी। बच्चे को जन्म देने वाली मां चाहे बच्चा हो या बच्ची हो, हर मां की यह तमन्ना होती है कि मेरे बदन और पेट से जन्म लेने वाला बच्चा कैसा देखूं, उसकी शक्लो सूरत कैसी देखूं, आजा बदन के जिस्म के सही सालिम है या नहीं देखूं, हर मां की यह तमन्ना होती है। मामिना रज़ियल्लाहु ताला फरमाती है कि जब महबूबे कुल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे बदन मुबारक से दुनिया के बदन में आए, आपकी विलादत का सादत हुई, तो मैं मेरे लाल को इस हालत में देखकर हैरान और परेशान हो गई कि मेरा लाल तो पैदा होते ही सस्ते में, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा होते ही सस्ते में, आपने पैदा होते ही महबूबे कायनात ने पैदा होते ही कायनात वालों को बतला दिया कि वो जात खाली है, वही राजी, वही मालिक, वही मुश्किल कुशा, वही आजिद रवा, बंदे का सर झुके तो उसी के सामने झुके, बंदा अपने पेशानी को रगड़े तो उसी के सामने रगड़े, पैदा होते ही ये सबक दे दिया। नबी पाक सल्लल्लाहु वसल्लम की पैदाइश वाला जो दिन है, सीरत की किताबों में लिखा ये तारीख ही अजीब शान थी कि एक तरफ नबी पाक सल्लल्लाहु वसल्लम की विलादत का शहादत हुई, दूसरी तरफ इबादे किसरा में जलजला वाक़ हुआ। किसरा के आलीशान महल के 14 कंगूरे गिर गए। फारस का अतिश कदा जो हजारों साल से रोशन था, अचानक वो आग बुझ गई, लहरें सादा वो खुश्क हो गई, बातिल का गुरूर खाक में मिल गया। हजरत फातिमा बिनत अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो दाई के फराइज अंजाम दे रही थी, फरमाती है कि नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासादत जैसे ही हुई, वो कमरा पूरा का पूरा रोशन और मुनव्वर हो गया और मैंने देखा सितारे झुके, इतने झुके कि मुझे ऐसा लगा सितारे झुके थे महबूबे कुल की सलामती के वास्ते। मैंने ये डर महसूस किया कि कहीं मुझ पर ये सितारे गिर न जाए, कितने नीचे गया। मामिना रज़ियल्लाहु ताला फरमाती है कि मेरे लाल ने जब मेरे बदन से जन्म लिया, उस वक्त मैंने एक नूर देखा जिस नूर की रोशनी में शाम और मिसर के मैंने महल्लात को रोशन देखा। इस बात की दलील थी कि अब दुनिया में ईमान का नूर और इस्लाम का नूर जगमगाएगा और इतनी तेज रफ्तारी से जगमगाएगा कि इंसानी अकल हैरान रह जाएगी। और इस बात की भी दलील थी कि दुनिया की जुल्मत, दुनिया का अंधेरा और दुनिया की तारीखी अब छट जाएगी, चूंकि नूरे ईमान और नूरे इस्लाम के नूर को लेकर आ गया है। ये विलादत बासादत के वक्त क्या चाहिए बात है। अब बात करें नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासादत के पहले के अजाइबात में से एक बात ये भी है, मारूफ और मशहूर हम तमाम जानते हैं, इससे फील कुरान
ने बाहम में बाकायदा इसको नकल किया है। अमुल फी यानी कि आप सलातो सलाम की विलादत का शहादत अमुल फील से 50 या 55 दिन पहले हुई। दादा अब्दुल मुत्तलिब ये हलीमुत्तमा शख्सियत थी, साहिब असर साहिब बसीरत इंसान, बड़े खूबसूरत हुस्न और जमाल के मालिक थे। दादा अब्दुल मुत्तलिब इनके जमाने का हुआ वाकया और नबी पाक अलैहि सलाम की विलादत बा शहादत से 50 या 55 दिन पहले का वाकया। शाहिद नजाशी ने शाहिद नजाशी के हुक्म से अबराहा बिन सबाना के एक आदमी ने गिरजाघर बड़ा शानदार और जानदार तामीर कराया, जिसका मकसूद ये कि मक्का में जो बैतुल्ला लोग उसकी तरफ जो मुतवज्जे होते हैं उसकी तरफ मुतवज्जे होना छोड़ दें और इस गिरजा की तरफ मुतवज्जे हो जाए। बरहाल शानदार जानदार एक तामीर कराया गिरजा कर। अब रिवायत मिलती है कि जब गिरजाघर तामीर कर दिया गया तो इसकी खबर मक्का वालों को पहुंची, तो कबीले कनाना का एक आदमी गिरजाघर पे पहुंचा और उसमें बहाना कर दिया। दूसरी रिवायत ये मिलती है कि मक्का के चंद नौजवानों ने एक जगह पर आग लगाई, जो आग मोड़कर गिरजाघर तलक पहुंची और उसी आग ने गिरजाघर को तहस नहस कर दिया, जलाकर राख कर दिया। अब अबराहा बिन सबा जिसने गिरजाघर तामीर कराया था उसको खबर पड़ी, तो अब अबराहा बिन सबा ने खबर सुनते ही कसम उठा ली, आग बबूला हो गया, कसम उठा ली कि जब तक बैतुल्ला और काबतुल्ला को तहस नहस नहीं कर दूंगा, उसको मसमार नहीं कर दूंगा, उसको गिरा नहीं दूंगा, तब तक चैन से नहीं बैठूंगा। अपने इस नापाक इरादे की तकमील के वास्ते बुरा करने के वास्ते लश्कर भी तैयार किया, 60,000 पर मुश्तमिल लश्कर, हाथियों समेत अपने लश्कर को लेकर कामतुल्लाह के करीब पहुंचा। कामतुल्लाह के करीब पहुंचकर एक जगह पर पड़ाव डाला। मक्का वालों के ओट जहां पर उसने पड़ाव डाला था, उसके लश्कर ने पड़ाव डाला था, उसके इर्द गिर्द मक्का वालों के ओट चल रहे थे चरागाह में, तो अबराहा बिन सबा के लश्कर के कुछ लोग इन ओटों को उठा लाए, पकड़कर अबराहा बिन सबा के पास ले आए। इसकी खबर पड़ी दादा अब्दुल मुत्तलिब को। अब दादा अब्दुल मुत्तलिब को जब खबर पड़ी तो एक छोटा सा लश्कर लेकर अबराहा के पास पहुंचे। अब मैंने बताया कि वह साहिब असर साहिब असर शख्सियत और साहिब वजी खूबसूरत चेहरे वाले, लिखता है कि अबराहा ने जब दादा अब्दुल मुत्तलिब के चेहरे के हुस्न और जमाल को देखा तो बजाय तख्त पर बैठने के फर्श पर बैठ गए। जहां वो बैठा था दादा अब्दुल मुत्तलिब भी उसके पास आकर बैठ गए, मुजाकरात शुरू हुई। अबराहा ने पूछा कि बताओ क्यों आए। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि देखो तुम्हारे लश्कर के चंद लोग हमारे लोगों के ऊंट लूट लाए, कई ऊंटों को छुड़ाने के वास्ते मैं आया हूं, बस यही मेरी शिकायत है। अबराहा बिन सबा ने अपने लश्करियों से कहा कि देखो ये सरदार किस्म के आदमी ये आए हैं, इनके एजाज में और इनके इकराम में तमाम ऊंट छोड़ दिए जाए, ऊंट छोड़ दिए गए। दादा अब्दुल मुत्तलिब उठे और चलने लगे, काम हो गया। तो अबराहा बिन सबा ने कहा
कहा कि भाई कहाँ जाते हो, कहा कि भाई जिस काम के वास्ते आया था काम हो गया, चलता हूँ। कहा कि मैं तो आपको बड़ा अकलमंद तसव्वुर करता था, आपके बड़े होशियार आदमी शुमार करता था, पर वाक्य इसके खिलाफ है। कहा कि भाई क्या हुआ? कहा कि तुम्हें मालूम नहीं मैं काबतुल्लाह को गिराने के वास्ते आया हूं, तो तुम्हें तो फकत तुम्हारे ऊंटों की फिक्र है, काबतुल्लाह की फिक्र नहीं। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि भाई साहब ऊंट हमारे हैं जिसकी हिफाजत हमारे जिम्मे है, घर बैतुल्लाह ये हमारा नहीं है, ये अल्लाह का है, उसकी हिफाजत का जिम्मा उसके पास है, हमने हमारा काम किया वो अपना काम करेगा। दादा अब्दुल मुत्तलिब ने पुरवकार अंदाज में यह जवाब दिया, अल्लाह की जात पर बड़े जमान रखते हुए ये जवाब दिया, बैतुल्लाह अल्लाह का घर है, जिसकी हिफाजत वो करेगा वो तुमसे निपट लेगा, मैं तो चलता। दादा अब्दुल मुत्तलिब का बैतुल्लाह में पहुंचे, बारी ताला की बारगाह में अर्ज किया कि बारी ताला ये घर तेरा है, जिसकी हिफाजत की इसका जिम्मा तेरे जिम्मे है, हम तो कमजोर है, नातवा है, हम कुछ नहीं कर सकते, इसको मुनहदिम करने के वास्ते ये जालिम आया है, तो अपने घर की हिफाजत कर लेंगे कि अगर बाहर निकले अपने लोगों को लेकर एक पहाड़ पर चले गए। यहां पर अब्राहम सबा ने एक सुधारे हाथी के को शराब पिलाई, एक सुधारे हाथी को शराब पिलाई, जिस हाथी को काबतुल्लाह से टक्कर लेना, पिलाकर उस हाथी को भगाया, तेज रफ्तारी के साथ हाथी काबतुल्लाह के बिल्कुल करीब पहुंचा, काबतुल्लाह के बिल्कुल करीब पहुंचकर हाथी सजदा रेज हो गया, अल्लाह की बारगाह में उसने सजदा कर लिया। हम कहते हैं कि जानवर बेअकल होते हैं, दुनिया कहती है जानवर बेअकल होती है, पर वो खाली के कायनात जो है कौन का मालिक, करने धरने वाली जान फकत अल्लाह की है, जो कुछ हुआ उसी ने किया, जो हो रहा है वही कर रहा है, जो कुछ होगा वही करेगा, इसको कहते हैं दिलों का यकीन। दिलों के यकीन के बनाने की बड़ी मेहनत की जरूरत है, इसी से इस बात का ताल्लुक है। बहरहाल दुनिया कहती है जानवर बेअकल होते हैं, अब हाथी ने शराब पीकर अल्लाह की बारगाह में सजदा किया, हम ये नहीं कहते कि वो अकल वाला था, पर दुनिया इसे सबक तो ले, एक जानवर जिसके जिम्मा अल्लाह को सजदा करना नहीं है वो अल्लाह को सजदा करता है, तो मैं तो अकल वाला हूं, अल्लाह ने मुझे जानवर जैसा नहीं बनाया, मैं उसके सामने सजदा करूं। अरे माशरे में हम एक नजर डाले, दूर और दरार जाने की जरूरत नहीं है, माफ कीजिएगा इशारा जिस बात की तरफ मैं कर रहा हूं, तब जानते कोई अल्लाह का बंदा वो है जिसको सस्ता नसीब होता है फकत जुमा से जुमा का, कोई अल्लाह का बंदा वो है जिसको सस्ता नसीब होता है रमजान से रमजान का, ये हमारे माशरे की बात है। माहौल की गिरावट यहां तक आ गई, जुमा से जुमा सस्ता, क्या बारी ताला जुमा से जुमा खाना भी लाता, रमजान से रमजान का सस्ता, क्या वो रमजान से रमजान नेमतें देता है, ये भी कोई अकल की बात है। सुबह शाम जो हमारा पेट बढ़ता है उसके सामने एक सस्ता करने को तैयार नहीं, बड़ी शर्म की बात है, इशारा इस बात की तरफ कर रहा हूं, ऐसे भी बेनमाजी हमारे मुआशरे में पड़े हैं कि जिन्हें कसरता नसीब नहीं होता, होता है तो जुमा से जुमा कर। बहरहाल हाथी शराब पीकर पहुंचा काबतुल्लाह के टक्कर के वास्ते और सजदा रेज हो गया। बारी ताला ने अपने घर की हिफाजत का जिम्मा किस तरह लिया, सूरह फील की तफसीर में हजरत मौलाना सईद अहमद देहलवी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा कि समंदर के तरफ से चौक दर चौक अबाबिल छोटे से परिंद आए, लाखों की तादाद में, जिनके पास तीन तीन कंकड़ियां थी, एक मुंह में थी और दो दो कंकड़ियां दो दो पंजों में थी, कहा कि इन कंकड़ियों ने गोली जैसा काम किया, ये युद्ध के युद्ध आए
और कंकरियों के कंकरियों को इन हाथियों पर और हाथी सवारों पर डालते गए, जिसके मिकदार बताई मसूर के दाल के दाने के बराबर या चने के मिकदार के बराबर। हर कंकरी किसी न किसी हाथी पर पड़ी, हर कंकरी किसी न किसी इंसान पर पड़ी। जिस हाथी पर पड़ी उसके भी तो टुकड़े हुए और जिस इंसान पर पड़ी उसके भी तो टुकड़े हुए। अल्लाह तबारक व तआला शानहु ने अपने घर की हिफाजत कर ली। बहुत सारे भाग गए, जो भाग गए के बुरी हाल में इनका इंतकाल हुआ। अबरहा जिसने ये सारा खेल खेला था वो भी भागने लगा। बमुश्किल सफा तलब पहुंचा था कि वहां पर गिरा, गिरते ही उसका कलेजा फटा, दिल बाहर को आ गया और तरफ तरफ कर वहीं पर इंतकाल कर गया। इस वाक्य को नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत बासादत के पहले के अजाइबात में शुमार किया। इस मुनासबत से मैंने भी अर्ज कर दिया। अब हम बात करें नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस्मे गिरामी, नामे नामी इस्मे गिरामी के सिलसिले में। पर डर इस बात का लग रहा है कि वक्त चूंकि खत्म भी हो गया है और इस उनवान में भी बड़ी मुस्तात है। इंशाल्लाह इसको आइंदा तफसील से अर्ज करूंगा। अल्लाह तबारक व तआला शान व आइंदा का मौका नसीब फरमावे। मां बहनों के वास्ते जो है बदली बात में अब्बास भाई के मकान पर तारीख का होगा 3 बजे।